नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी समस्या के बारे में जिससे आपके आसपास कोई ना कोई लगभग ज़रूर ग्रसित होगा। हम बात करेंगे आज खर्राटों के बारे में। आप देखेंगे कि आपके आसपास आपके घर में कोई ना कोई खर्राटे लेता ही होगा। ऐसे में वो अपनी नींद तो पूरी कर रहा होता है, लेकिन उनके आसपास जो होते हैं, जो उनके साथ सो रहे होते हैं, वो अपनी नींद बहुत ही ज़्यादा ख़राब करते हैं। उनकी वजह से, इन खर्राटों की वजह से आपकी नींद बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब होती है। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे कि इन खर्राटों के आने की वजह क्या है, इस स्नोरिंग की वजह क्या है। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि इसके ट्रीटमेंट के लिए हम कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ। मैं देवेश यादव स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल होम्यो क्लिक पर। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाना ना भूलें, ताकि हमारी आगे की वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। दोस्तों, स्नोरिंग या खर्राटे की समस्या ये किस वजह से होती है? तो इसका सबसे पहला कारण है कि जो आपका एयर पैसेज है वो ब्लॉक हो जाता है, यानी कि इसमें से बहुत नैरो हो जाता है, बहुत पतला हो जाता है, जिसकी वजह से वहाँ से जो हम सांस लेते हैं तो वो जो हवा होती है हमारी सांस के थ्रू अंदर जाती है या बाहर आती है। जब वो वहाँ पे फंसने लगती है तो इसकी वजह से हमें खर्राटे की समस्या देखने को मिलती है। दोस्तों, अब इसके होने का कारण क्या है? इसके कई वजह हो सकती हैं। ओबेसिटी हो सकती है, यानी आप बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं, बहुत ज़्यादा मोटे हैं, तो इस वजह से भी ऐसे लोगों में भी यहाँ पे स्नोरिंग यानी कि खर्राटे की समस्या देखने को मिलती है। साथ ही साथ हम बात करें कि आपका जो सॉफ्ट पैलेट होता है, यानी जो आपका माउथ है, और जहाँ से आपकी ये ट्रैकिया यानी कि गले की नली शुरू हो रही है, इसके ऊपर जहाँ माउथ खत्म हो रहा है, यानी हमारा मुंह खत्म हो रहा है, उसका जो ऊपर वाली लेयर होती है, ऊपर वाली जो ऊपर की सतह है, उसे हम कहते हैं सॉफ्ट पैलेट। जब ये लूज़ हो जाती है और एयर पैसेज को ब्लॉक करने लगती है, तो वहाँ पे आपको खर्राटे की समस्या देखने को मिलेगी। दोस्तों, इसका बेसिक रीज़न ये है कि किसी भी तरह से अगर आपके जो हवा का पैसेज है वो ब्लॉक हो रहा है या फिर नैरो हो रहा है, तो वहाँ पे आपको इसकी समस्या देखने को मिलेगी। दोस्तों, इसका एक और रीज़न हो सकता है कि जब आप सोते हैं तो आप सीधे होके सोते हैं, तो इसकी वजह से आपकी जो टंग है यानी जीभ है, उसकी वजह से वो फोल्ड होके वहाँ पे एयर को ब्लॉक करने लगती है और जीभ पीछे चली जाती है, जिसकी वजह से हवा प्रॉपर तरीके से पास नहीं हो पाती। वो पैसेज नैरो हो जाता है, वो रास्ता बहुत पतला हो जाता है, जिसकी वजह से आपको खर्राटे का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा आपको अगर लगातार सर्दी जुकाम की समस्या रहती हो या फिर नेज़ल पॉलिप, नाक में पॉलिप की समस्या है, तो इसकी वजह से भी आप देखेंगे या आपको खर्राटों की समस्या का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों, इसमें होता क्या है कि आप खर्राटे तो ले रहे होते हैं, लेकिन आपके आसपास के लोग बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब हो रहे होते हैं, उनकी नींद डिस्टर्ब हो रही होती है, आपको पता नहीं चलता, क्योंकि आप जब गहरी नींद में जाते हैं इसके बाद ही आपको खर्राटे आने शुरू होते हैं। इसके बाद आपकी जो मसल्स हैं वो लूज़ पड़ जाती हैं, या एयर पैसेज जो मैं कह रहा हूँ कि आपकी सांस की नली वो बहुत नैरो हो जाती है, बहुत पतली हो जाती है, तो वहाँ पे आपको ये समस्या देखने को मिलती है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं इसको टिप्स देना चाहूँगा कि अगर आप सीधे होके सोते हैं, ठीक है, सीधे सीधे आप लेते हैं, बिना करवट के सोते हैं और आपको खर्राटों की समस्या है, तो आप कोशिश करिए कि आप करवट में होके सोइए, एक साइड के सोइए, जिसकी वजह से आप देखेंगे कि जो अगर टंग की वजह से अगर ये पैसेज ब्लॉक हो रहा है तो वहाँ पे वो चीज़ें नहीं होंगी और आपका एयर पैसेज खुला रहेगा, वहाँ पे आपको समस्या देखने को नहीं मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों, जो लोग अल्कोहलिक होते हैं, यानी कि जो बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंज्यूम करते हैं या फिर सोने से पहले अल्कोहल कंज्यूम करते हैं, उनकी मसल्स क्या होती हैं, वो लूज़ पड़ जाती हैं, जिसकी वजह से भी एयर पैसेज क्या होता है, वो नैरो हो जाता है और आपको खर्राटे की समस्या देखने को मिलती है। ऐसे लोगों के लिए मेरा सजेशन है कि आप सोने से पहले अल्कोहल कंज्यूम ना करें। इसके अलावा दोस्तों, मैं आज आपको स्नोरिड होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताऊंगा, जो कि आपकी खर्राटे की समस्या में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है। तो दोस्तों, ये मेडिसिन काफ़ी ढेर सारी होम्योपैथिक मेडिसिन जैसे बेलाडोना, आर्सेनिक, हिस्टामाइनम और भी काफ़ी मेडिसिन को मिला के बनाई गई है, जो कि आपके काफ़ी सिम्टम्स कवर करती है। तो अगर आपको खर्राटे की समस्या है तो आप इस मेडिसिन को यूज़ करें, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब दोस्तों, हम बात करते हैं कि इस मेडिसिन को लेना कैसे है। इसको आपको सोने से 1 घंटे पहले यूज़ करना है। यूज़ करने का तरीका क्या होगा, आप आधा कप पानी लीजिए और उसमें 10 से 15 बूंद आप इसको मिलाइए और इसको पी जाइए। दोस्तों, ये आपको एक बार सोने से 1 घंटे पहले लेना है और एक बार आप जब जस्ट सोने जा रहे हों
उसके पहले आप अपने पास रखिए आधा कप पानी और उसमें 10 से 15 बूंद मिला के पी लीजिए। ये आपको 2 बार लेना है और जस्ट सोने के 1 घंटे के अंदर, यानी आप 1 घंटे पहले एक बार लीजिए और जस्ट सोने से पहले एक बार लीजिए। आप देखेंगे आपको निश्चित तौर पे आपकी खर्राटों की समस्या में आराम देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये थी खर्राटे से जुड़ी कुछ जानकारी और इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिए, साथ ही साथ सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारी आगे की वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। थैंक यू।